पे देख सकते हो, ये ऋतिक रोशन का एक कीबोर्ड का एयर है, ये बैंड पार्टनर है। और ये देखिए इसका मॉडल KM2000, 2000 का मॉडल है। और यहाँ पे देखिए साइड भी है। और ये देखिए टोटली गेमिंग टाइप का मदरबोर्ड है, क्योंकि इसमें मल्टीमीडिया ये मल्टीमीडिया टाइप का कीबोर्ड है, साउंड वगैरह सब कुछ का दिया है अभी। और इसका MRP का अगर बात करूँ, यहाँ पे सर्चिंग कर लो तो इसमें देखो 529 मतलब 529 के मतलब 530 रुपीज़ का MRP दिया है, लेकिन मार्केट में आपको 250 से 300 रुपये में मिल जाएगी। तो अभी इसका अनबॉक्सिंग करता हूँ और इसके साथ क्या क्या दे रहा है वो भी देखते हैं। तो यहाँ पे ऑलरेडी लॉक है, देखिए लॉक को अभी कटिंग किया। कटिंग करने के बाद देखो क्या निकल रहा है। ये देखिए यहाँ पे एक मैनुअल दे रहा है और इसके साथ क्या क्या दे रहा है। इसे कहते हैं मल्टीमीडिया कीबोर्ड, ठीक है। यहाँ पे देखो यह कि मैसेज का एक कैलकुलेटर का है या फिर ड्राइव का है, हार्ड डिस्क वगैरह कुछ ये म्यूट का है, यहाँ पे साउंड का है, म्यूट का है, पॉज करने की, प्ले करने की, सब कुछ एक मल्टीमीडिया में जितनी सारे बटन लगता है एक्स्ट्रा, इसमें सब जुड़ा है इसमें, ठीक है। और कीबोर्ड भी देखिए कितना बड़ा कीबोर्ड है, ठीक है, मस्त है। और यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे देखो क्वांटिटी का एक बात है कि ये देखिए यहाँ पे एक लॉक है जो कीबोर्ड को हल्का सा टेढ़ा करने के लिए काम आता है, ठीक है। तो ये देखिए पूरा गेमिंग टाइप का मुझे लग रहा है। अगर गरीब का गेमिंग कीबोर्ड मांगता चाहिए तो ये वाला ले सकते हैं, ठीक है। तो वॉचिंग करने के लिए धन्यवाद। आपका